सो हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज अपन इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और थोड़ा सा रिव्यू देंगे एक कीबोर्ड का। कीबोर्ड कौन सा है? जेब्रोनिक्स का ZEB-K24 कीबोर्ड का। तो आइए, कैमरा में थोड़ा आगे आ जाइए। तो इस तरह की कुछ पैकिंग में कीबोर्ड देखने को मिल जाता है एंड इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस अगर पीछे होंगी तो हम आपको दिखाएंगे। USB इंटरफेस देखने को मिल जाता है। UV कोटेड कीज़ हैं इसकी। प्लग एंड प्ले वाला इसमें काम है। इसका डिज़ाइन थोड़ा स्लिम है, पतला है एंड इसका कलर है ब्लैक और इसके पीछे कुछ खास देखने को नहीं मिलता है। हाँ, 104 कीज का एक कीबोर्ड है एंड रिट्रैक्टेबल स्टैंड। इसके साथ स्टैंड भी आता है कीबोर्ड का, जो लाइक आपको पूरा फ्लैट सरफेस पे रखना है तो आप वो स्टैंड यूज़ कर सकते हो फॉर योर बेटर एक्सपीरियंस, फॉर योर मतलब अगर आप कोई काम कर रहे हो और कीबोर्ड एक जगह से दूसरी जगह हिलेगा नहीं, इतना स्टेबल रहेगा अगर आप स्टैंड का यूज़ करेंगे। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो कुछ और तो कुछ है नहीं इसमें। इस तरह का कुछ कीबोर्ड है। इसकी पैकिंग जरा खोल देते हैं एंड इसके साथ ये है वायर्ड कीबोर्ड है, वायरलेस नहीं है। 1.5 मीटर की वायर इसके साथ हमें देखने को मिल जाती है एंड इसकी जो कीज़ हैं, थोड़ा कैमरामैन थोड़ा इधर आइए। इसकी जो कीज़ हैं काफ़ी लगा लीजिए मतलब बिल्कुल प्लेन कीज़ नहीं है इसकी, थोड़ा मैटी सरफेस सा है इसका ताकि ग्रिप अच्छे से बन सके हमारी जब हम टाइप करते हैं। तो कीज़ काफ़ी अच्छी लगी मुझे इसकी एंड इसकी साउंड जो मैं आपको सुना देता हूँ। स्पेस बार की साउंड है और नॉर्मल कीज़ की तो साउंड काफ़ी कम है। तो आप टाइपिंग कर रहे हो, किसी भी टाइप की कोडिंग कर रहे हो या कोई वीडियो एडिटिंग कुछ भी ऐसा कर रहे हो जिस पे आपको, या गेमिंग भी कर रहे हो तो ज़्यादा इसमें साउंड की दिक्कत नहीं रहेगी। और बात करें इसकी पीछे से, ये है इसके स्टैंड। चलिए इसको आपको लैपटॉप से कनेक्ट करके अच्छे से दिखाते हैं कि और कैसे इसकी वर्किंग दिखाते हैं, मतलब कैसे इसका रिस्पॉन्स रेट दिखाते हैं आपको लैपटॉप से कनेक्ट करके। चलिए इसको कनेक्ट करते हैं एक बार। तो लैपटॉप हमारा हो चुका है कनेक्ट। अब चेक करते हैं। हाँ, हो गया कनेक्ट। तो ये चेक कर सकते हैं स्क्रीन पे, ऊपर लाइए। इसका रिस्पॉन्स रेट आपको दिखाते हैं हमें नोट पैड में, वर्ड में दिखा देते हैं MS वर्ड में। तो मैं टाइप करने वाला हूँ कुछ, तो इसका रिस्पॉन्स रेट आप देख सकते हैं। अब साउंड भी चेक कर लीजिएगा। तो ये देखिए, कैमरामैन थोड़ा स्क्रीन पे दिखाइए रिस्पॉन्स रेट देखने के लिए लोगों को। तो इस तरह का कुछ मैंने ऐसे टाइप कर दिया एंड रिस्पॉन्स रेट आप देख सकते हैं। साउंड भी आपको इसकी चेक करवा दी। तो बेसिकली ये बात है इसकी प्राइस की। तो ये मुझे पड़ा है अमेज़ोन से 349 का, जो कि मुझे काफ़ी सही रेट लगा इसका, क्योंकि कीज़ भी इसकी अच्छी हैं, साउंड भी इतनी ज़्यादा नहीं कर रहा है ये एंड वायर्ड है एंड वायर भी इसकी प्लेन वायर नहीं है, थोड़ा उस टाइप की वायर है जो जल्दी ख़राब ना हो। सो एंड सब और बड़ी बात यहाँ देखिए, हमें ये देखने को मिल जाता है जिससे कि वायर जल्दी टूटती नहीं है एंड 1.5 मीटर की वायर हमें देखने को मिल जाती है। तो काफ़ी सही लगा मुझे ये। और बाकी
जो जो इस कीबोर्ड को लेने वाला है तो मैं उसको यही कहूँगा कि अगर आपका बजट है 350 या 400 तक का तो आप ये कीबोर्ड ले सकते हैं। बेस्ट रहेगा अगर 400 के बजट में ये कीबोर्ड। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना।